वैसे तो गुड मॉर्निंग। तो मैंने जब से ब्लॉगिंग स्टार्ट की है तब से थोड़ी सी कम वॉइस आती है, क्योंकि हमारा फ़ोन तो आईफोन है नहीं, इसलिए कम वॉइस आती है। इसलिए इस प्रॉब्लम को मैंने सॉल्व कर दिया है और कल लाए हम न्यू माइक, तो उसको आज दिखाएंगे हम आपको। और थोड़ा सा छोटा है, बिगिनर, आप बिगिनर हो तो आप भी परचेस कर सकते हो, थोड़ा सा छोटा ही है और कम प्राइस में लेके आए हैं, तो आपको दिखाते हैं और उससे ही ब्लॉगिंग वगैरह स्टार्ट करेंगे। तो अभी इससे देखो कैसी वॉइस आ रही है और अभी उसे यूज करके दिखाएंगे, तब देखना कितनी वैसी वॉइस आती है। तो चलो आपको दिखाते हैं, ये रहा। तो अब इसे पहले खोलते हैं, ये कल ही लेकर आए थे। अब समस्या पूरी सॉल्व कर दी है मैंने, इसीलिए। और थोड़ा सा मोबाइल दूर कर लो तो आवाज़ तो चली ही जाती थी, इसलिए मैंने सोचा है माइक लेना ज़रूरी है। ये रहा, इसके साथ ये मोबाइल में लगाने को पीछे लगाओ और इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट होती है, ये संग निकला। और ये एक आया, ये तो माइक है। और इसमें बनियान या टी शर्ट है, उसमें खोलो ऐसे दबा के, और इसकी ऑन ऑफ करने वाली ये है चटकनी। और ये भी कुछ है, पता नहीं क्या है। और ये देखो, ये आईफोन हो तो आईफोन में लगता है, ये सीधा उससे ही कनेक्ट होता है। तो हमारे पास आईफोन तो है नहीं, तो और दिखाते हैं इसमें क्या क्या संग आया है। और इसके साथ इस चार्जिंग केबल आई है। ये रे चार्जिंग केबल, और इसके साथ ये आया था। चलो आप पढ़ लेना, तो यूज करके दिखाते हैं कैसी इसकी वॉइस है और कैसा सही प्राइस में लेकर आए हैं। तो इसका फ़ायदा भी देखते हैं कैसी वॉइस निकलता है। तो कनेक्ट कर लें वो थोड़ी देर। तो फाइनली गैस कनेक्ट हो चुका है, तो बताओ कैसी वॉइस आ रही है। तो अभी थोड़ा सा घर में धुआं हो रहा है, इसलिए सही से दिख नहीं था। तो इसकी वॉइस बताना कैसी है और इसकी प्राइस भी बताएंगे हम कितने में लेके आए हैं। और इससे ही अब ब्लॉगिंग शूट करेंगे और आपको दिखाएंगे। इसलिए अब थोड़ी सी कम प्रॉब्लम होगी, आप कितनी दूर मोबाइल कर लो और वॉइस तो आपको आती ही रहेगी। सब्जी बन रही है, तो अभी रोटी भी बन रही है, तो लाइट आ चुकी है। तो सुबह का हमारा नाश्ता हो चुका है, वैसा फल फ्रूट थी तो खा चुके हैं हम। और ये देखो पंखा ऊपर चल रहा है, और रात में पंखा पूरे रात चलता है। रजाई भी उड़ते हैं, रजाई और पंखा भी। तो कितने आराम से सो रहे हो, हमें देखो। अब ये यहीं पर पड़े रहते हैं पूरे दिन, और बढ़िया में तो बैठते नहीं। थोड़ा सा तो पानी पियाने को है। और ये 5 से 6 बाल्टी पानी पीती है हमारी भैंस। तो अभी तो एक हुई है, अभी देखो कितनी पिएगी।
इसमें भी पपीते आने लगे, अभी नहीं आने लगे, थोड़ा सा और बड़ा होगा। हाँ आने तो लगे। ये देखो फूल चकने लगा। हट। और बच्चे लोग पढ़ने जाने लगे, टाइम हो गया स्कूल का। दूसरी बाल्टी हो गई। पी ले। पी। पी नहीं रही, बट उसको धरते हैं छोटी वाली से। ओके ये तो एक ही या दो पीते ही है बस। ये लोग हमारा भतीजा बन गया है, ये दूसरा वाला बड़ा। और ये रहा स्कूल इनका। तो देखो बहुत बड़ा है, अंदर से भी दिखाया। मेरे में खेल सामग्री है, फल भी मिलते हैं, रोटी दूध चना। क्या क्या मिलता है? दूध रोटी चना फल तहरी चावल। अच्छा और स्कूल की छुट्टी कितने बजे होती है? 2 बजे। 2? अच्छा। 2:30 पर 1 बजे टीवी चलती है। और टीवी लगी? स्मार्ट टीवी। और ब्रांड से भी। ये गुठली आ रही है, गुठली सामने। ये गुठली आ रही है, गुठली। अमिया की गुठली आई है, अमिया की गुठली। कौन? अमिया की गुठली है, अमिया की गुठली। तो देखा कितनी स्पीड पे आते हैं। कुछ नहीं, ये तो खोलने का है। अब देख रहे हैं कहाँ से आवाज आ रही है। ये हमारा मोटा है हर, ये शुक्ला है शुक्ला। अरे रे ये हमारी गन है, ये हमारी गन है, ये हमारा पिट करना है। ये इसका दंड करवाता हूँ। ये हमारी गन है, देखिए तो ये चल रही है धर। इसका दंड करवाता हूँ और लड़ाई करवानी है। तो हम आए हैं अपने खेत पर, तो गन्ने आज काटेंगे, गन्ने को खाएंगे आज। थोड़े से हैं, 1-2, तो उसको एक लेने आए हैं। ये देखो हमारा गड़सा, इससे ही काटते हैं।
उतरते हैं। हमारी मूंगफली भी देखो होने लगी, अंदर से पड़ने लगी हैं, बतासे वगैरह हो अभी छोटी सी। ये रहे, तो देखते हैं कौन सा लें। पकड़ना। बंद है ये तो। पिटका भी है, पता नहीं कैसे। चलो काम करे निकल गया, खा लेंगे। गड़से की पावर एक ही बार में अलग, तो दूर रखते हैं, नहीं तो टांगा लग जाएगा। दूसरे आदमी पार कर दिया। तो इतना सब अब लग गया ये भूख, तो अब करेंगे नाश्ता। तो ये रहा हमारा नाश्ता। आज बने हैं मठे के आलू, थोड़ा सा सलाद और रोटी, तो खाते हैं। और हाँ, हमारी हैबिट है मोबाइल देखते हैं तभी रोटी खाते हैं, वैसे नहीं। और आप भी बताना, आप भी टीवी या मोबाइल देखकर तभी खाना खाते हो?